हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ओडिया ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स। बंधुगण, आपणक छाती रे बहु वर्षरु कफ जमी होई रही अछि एवं बारंबार आपणको रोगाग्रस्त कराउछि। गला रे कफ जमी अछि एवं बारंबार ठंडा काश लागि रहुछि। तेबे एही समस्त समस्या आपणक छाती बा फुसफुस रे जमा कफ कारणरु होई थाए, कारण ताहा हमको इन्फेक्शन कराई थाए। सेही कफ को बाहर करिबा पई आज मु आपनको संपूर्ण घरे उपचारटी बनाइबा सिखाइबी। एहा को बनै आपण गोटे सप्ताह पर्यंत प्रयोग करि परिबे एवं आपणकर कफ को संपूर्ण सफा करि परिबे। तेबे आसंतु जानिबा आजिर ही रेमेडी विषय। सेति पई भिडियोटी को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। भिडियोटी पसंद आसले लाइक और शेयर करबा को जमारू भूलिबेनी और चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु। तो चलंतु आजिर ही रेमेडी को बनेबा स्टार्ट करि नेबा। तो फ्रेंड्स, एथिपाई आपन को प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा हैला तेजपत्र। आमे एहा को रोसई रे व्यवहार करि थाउ। एहा आपन को रोसई करू बहुत सहज रे मिलि जिवो। आजिर रेमेडीटी बोध हुए आपण केबे सुनि नथिबे। आपन को छाती रे जमा समस्त कफ को बाहर करिबारे एहा बहुत अधिक चमत्कारी अटे। एहार 2-3 थर प्रयोग करिबा द्वारा आपनकर समस्त कफ संपूर्ण बाहरी जिवो आउ आपण को बहुत आराम मिलिबो एवं आपण जो रोग रे पडिछंती ताहा मध्य हेबो नहीं। तो एठी आपण 4 रु 5 टी तेजपत्र को नै जानतु। या को हमें छोट छोट खंड करि देबा। द्वितीय सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा हैला अदा। एठारी मु 2 बड़ साइज रो अदा नै अछि। तो प्रथमे आपण अदा को भल भावे धोई नेबे, तापरे तार चोपा को बाहर करि नेबे। फ्रेंड्स, अदार फायदा तो आपण समस्ते जानि छंती। एहा आपणकर ठंडा काश, कफ, ज्वर, मुंड बिंधा, आंठु गंठी बिंधा एवं पाचन संबंधी बहुत प्रकार समस्या को दूर करिबा पई बहुत भल लाभदायक अटे। एहा मध्यरे विटामिन सी, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन, जिंक, कॉपर, मैग्नीशियम भली अनेक प्रकार पोषक तत्व रही थाए। अदा बैक्टीरिया एवं वायरस को दूर करिबा पई बहुत अधिक चमत्कारी अटे। जदि आमे एहार प्रतिदिन सेवन करिबा ताहले आम गला रे जे कष्ट होई थाए बा थ्रोट इन्फेक्शन होई थाए एहा ताहा को मध्य दूर करि थाए। तो अदार चोपा को आमे भल्ल भाबे बाहर करि नेबा। तो फ्रेंड्स, चोपा बाहरला परे अदा को छोट छोट पीस रे कट करि नेबे। तो फ्रेंड्स, हमर दुईटी सामग्री रेडी हे जाईछि। एबे चलंतु हे रेमेडी को बनेबा स्टार्ट करिबा। प्रथमे हमें एक पात्र गैस रे बसेबा। एबे एथिरे हमें पानी देबा। तो 1.5 ग्लास पानी एथिरे ऐड करि नेबे। जदि फ्रेंड्स आपण गोटे दिन पई बनेबा को चाहूछन्ते ही रेमेडी को ताहले आपण आधा कप पानी रे ही बनै देबे। आ जदि आपण मो भली 7 दिन पई बनेबा को चाहूछन्ते ताहले एही प्रकार रे 1.5 ग्लास पानी नेबे। पानी को टिके गरम हेबा को देबे। पानी हल्का गरम हैला परे एही काटी की रखिथिबा तेजपत्र को ऐड करि नेबे। तापरे एथिरे ही अदा को भी हमें पके नेबा। तापरे या को हमें बॉईल आसला जे फुटेबा। पानी टिके फुटिला परे फ्रेंड्स आपण एथिरे लवंग को ऐड करंतु। सेम फ्रेंड्स, जदि आपण गोटे दिन पई बनाउछंती ताहले गोटे लवंगर प्रयोग करिवे आ जदि आपण 7 दिन पई बनाउछंती तो 7टी लवंगर प्रयोग करिवे। तो लवंग को एथिरे हमें मिसै नेबा। फ्रेंड्स, लवंग आपण को गलार कष्ट एवं इन्फेक्शन आदि रु बचाई थाए। तो फ्रेंड्स, एहा को हमें 10 मिनट पाखापाखि भल भाव रे फुटै नेबा, जहा फल रे कि अदा, तेजपत्र और लवंगर भल भल पोषक तत्व आम पानी को आसी जिवो। तो फ्रेंड्स, एही रेमेडी को 7 दिन पई बनौछि, सेति पई सबुथिर मु अधिक अधिक क्वांटिटी नेछि। किंतु जदि आपण गोटे दिन पई रेमेडी बनेबा को चाहूछंती तो तेजपत्र गोटे नेबे, अदा गोटे छोट पीस नेबे और लवंगर गोटे नेबे और आधा कप पानी रे याको भल भावे फुटै नेबे। तो एबे हम याको फुटै नेबा।
तो फ्रेंड्स आपण देखंतु पानी हमर फुटी फुटी अधा हो सारी। एबे आम गैस को बंद करी एहा को भल भाव ठंडा हेबा को छाड़ी देबा। तो फ्रेंड्स पानी हमर ठंडा हो जाइछि। एबे एहा को आमे छाणी नेबा। एबे आमे एथिरे महुर प्रयोग करिबा। जदि फ्रेंड्स आपन को सुगर किंबा अन्य कोनोसी समस्या अछि ताहले आपन महुर प्रयोग करंतु नाही। तेबे आपन एहा को महु बिना भी सेवन करि परिबे। जदि फ्रेंड्स आपन एहा को सप्ताहक पर्यंत बनाउछंती ताहले आपन एथिरे 4 चम्मच महु मिसेबे। तापर एहा को मिसे नेबे। एबे मु आपन को कहि दोछि आपन एहार सेवन किपरि करिवे। तो एहा को सेवन करिबा पई आपन को अल्प उषुम पानी नेबार अछि। बंधुगण आपण ठंडा पानी सहित एहार सेवन करिवे नाही। जदि आपण बड़ लोक मान को दउछंती तो अल्प उषुम पानी रे एहार 2 चम्मच मिसे नेबे। आउ जदि आपण छोट पिला मान को दउछंती तेबे गोटे बड़ चम्मच आपण एथिरे मिसे नेबे। बंचिथिबा ही मिश्रण को आपण फ्रिज रे रखि देबे। बाहर रखिबे नाही फ्रेंड्स। जदि बाहर रखिबे तो यार व्यवहार करिवे नाही। जदि आपनकर फ्रिज नाही ताहाले आपण डेली एहा को बनै की सेवन करि परिबे। आउ जदि फ्रिज अछि ताहाले आपण 7 दिन पय एहा को बनै की फ्रिज रे स्टोर करके रखि परिबे। तो फ्रेंड्स आपण एहार सेवन एबे करि परिबे। फ्रेंड्स आपण चाहिले एथिरे आधा चम्मच लेंबूर रस भी मिसाई परिबे। एहा मध्ये आपण को ठंडा कासरु आराम देई थाए एवं इन्फेक्शन आदिरो बचाई थाए। जदि आपण लेंबूर प्रयोग करबा को चाहू नाहंती तेबे लेंबू बिना आपण उषुम पानी रे मिसाई पी परिबे। तो एहा को भल भाव रे मिसेला परे आपण एहा को सकाळू खाली पेट रे सेवन करंतु। 15 ml बड़ लोकंक पई एवं 6 रु 7 ml छोट पिलांको आपण एहा देई परिबे। देखिबे एथि द्वारा छाती रे जमी रहितिबा बहु वर्ष पुराना कफ संपूर्ण बाहरी जिवो। 3 दिन मध्ये आपण संपूर्ण भल होई जिवे। सेति पई आपण निहाती एहार सेवन करिकि देखंतु। जदि आपनक छाती रे कफ जमा होई जाइछि बहु वर्ष पुराना कफ जदि आपनक छाती रे जमा होई रहिछि जमा भी भल होउनी तो आपण एही काढार प्रयोग निश्चित रूपे करंतु। तो फ्रेंड्स आशा करूछि आज वीडियो आपण मानको पसंद आसीथिबो। जदि पसंद आसीताहे ताहले प्लीज वीडियो को लाइक करि नेबे, निज संग साथी रे शेयर करि नेबे और चैनल को सब्सक्राइब करि नेबे।